नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मा किंग ऑनलाइन में। आज बात करेंगे अस्ताकाइन कफ सिरप के बारे में। अस्ताकाइन कफ सिरप है एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप और एक शुगर फ्री कफ सिरप भी है और ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है वे जो बलगम को पतला करें और आसानी से बलगम को बाहर निकालने में हेल्प करें। तो इसमें 3 टाइप के सॉल्ट होते हैं, टर्बुटालाइन, ब्रोहेक्सिन और गुआफेंसिन। तो ये डॉक्टर की सलाह पर ही लिया जाता है और इसकी डोज होती है 5 से 10 ml। इसकी डोज पेशेंट की कंडीशन पे भी डिपेंड करती है। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।